14 बार आए हो गाइस। अब अच्छे ही होंगे गाइस, अच्छे हैं तो गाइस वीडियो को लाइक करिए। बाइक है गाइस, ये देखो कितनी बाइक है। गाइस आते हुए दिखाऊंगा, चलो गाइस आपको ये गाइस। चलो आज की वीडियो स्टार्ट कर दो, मैंने कुछ देरी कर रही। गाइस चलते हैं तो हम चलते हैं। चलो गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए जल्दी जल्दी गाइस। हमारा 1K का टारगेट पूरा कराइए गाइस। ये चला गाइस, चलो दे दिया वो तो दे देगा तो दे अच्छा गाइस। देखो गाइस मेरी बाइक गाइस मेन गाइस वो आ जाएगी गाइस, बस अभी आने वाली है गाइस, वो थोड़ी बहुत देर में। मैंने सोचा अभी चले गाइस, चलो दिखाता हूँ आपको, अभी 1 मिनट में मिलते हैं। चलो गाइस चलते हैं गाइस, जूम हो गई थोड़ी। चलो गाइस चलते हैं। गाइस प्लीज गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें गाइस। ना गाइस मैं अब गाइस मैं 13 बार है गाइस, तो मैंने स्लिप मारी थी गाइस, आप वो देखना गाइस, जब वो डल जाएगा जब देखना गाइस आपको। और गाइस आप ना मुझे गाइस मैं ये गाइस आपको एक वीडियो दिखाऊंगा। चलो गाइस बात को भूलते हैं गाइस आपको एक वीडियो दिखाऊंगा, ऐसी जगह दिखाऊंगा, ऐसी जगह दिखाऊंगा क्या कहते हैं, सच्ची ना गई। सामने ट्रक आ रहा है, देखो यही जगह भूख भी लग रही है गाइस। कुछ खाएंगे भी तो यहाँ पे सर्विस होती है। इलेक्ट्रिक का शोरूम, हीरो का शोरूम, ये रही मेरी हीरो की पैशन प्रो मैक्स अल्ट्रा लेजेंड गाइस। जब गाइस हम मतलब वॉचिंग ना बिल्कुल जवाब से थोड़ी बहुत देर मिलेंगे क्या ना गाइस। ठीक है ना। अबे गाइस शोर बहुत हो रहा है अबे। फायदा XUV700 चल रही है पूरी। हमारे पास एक कार है, वो है फॉर्च्यूनर गड्डी है हमारे पास। ऐसे क्या फायदा ब्लॉग मेरा मतलब मोटो ब्लॉगिंग का चैनल, तो भाई आप बताओ मतलब भाई मैं सिंपल वैसे ही ब्लॉग करूँ या नहीं करूँ, कमेंट में आप बताना। यस या नो, ये इसमें बताना। करना होता है यस ना करना होता है। ओके गाइस थोड़ी ना वीडियो चलो गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करिए प्लीज़ गाइस। मेरा टारगेट 1K का पूरा करा दीजिए गाइस आप प्लीज़। और आपने 1K का एक बार मोनेटाइज चैनल हो जाए फिर होगा मतलब तो बल्ले गाइस। मतलब गाइस अभी तो सब्सक्राइबर का मतलब गाइस लोग करते हैं क्या होता है वगैरह। और जब ग्रो जाते हैं फिर कहते हैं हाँ मैं ये कह रहा था तेरे को, वो
यहाँ से भीड़ स्टार्ट हो गई ना, तो मान के राया आ गया। हॉर्न गाइस जब मैं चलाता हूँ इसका हॉर्न बजता नहीं है, जब किसी का हाथ में भी आ जाए सबके हाथ में हॉर्न बजता है, बस मेरा हाथ में हॉर्न नहीं बजता इसका। कैसे भी कर लूँगा इसको। कार AC चलो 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 चलो। मैं तो ये सोच रहा था ना भाई, देखो TVS का शोरूम। तो और हीरो का शोरूम यहाँ पे एडवेंचर नहीं खड़ी, हीरो के एडवेंचर ले लो। मैंने सोचा मैं हीरो के एडवेंचर ले लेता, लेकिन ले ही नहीं मैंने अपने R15 बढ़िया गड्डी है। हेलो गाइस चलते हैं। चलो गाइस एक सेकंड रुकते हैं, फिर आपसे बात करते हैं। गाइस चलो कुछ खाते हैं फिर चलते हैं गाइस। चलते हैं गाइस, चलते चलो। ओरा बाबा वी बाबा ब्रेड पकौड़ा वगैरह खाली, लेकिन हमें कुछ काम नहीं है, लेकिन हम चलते हैं। आगे वाली थी भाई, अरे आगे वाली इसके बढ़िया भाई कर आते हैं। चलो भाई यहीं से खा लेंगे हम तो। चलो भाई खाने के बाद मिलता है आपसे, जब तक के लिए बाय। मोटो है भाई हमारा, चल जाए अब कहीं पे स्टॉप करने रुकने, स्टॉप पे रुकने मतलब भाई। मुंबई है कम खा रहा हूँ। हाँ यहाँ पर चलो स्टार्ट नहीं हो रही, होटल पर स्टार्ट हो देता हूँ। चलो आई चलता है। आपने मुझे आज तक नहीं देखा होगा यहाँ पे शूट करता है ना। ज़्यादा यहाँ पे करेंगे मेरी R15 यहाँ पे शूट करेंगे तो गाइस जब मैं भी चला करूँगा गाइस मुझे देते नहीं गाइस पूरा क्या और जाओ नीचे लग जाएगी। हाँ मुझे लगा देंगे नीचे। हेलो गाइस ये बाबा गाइस चलो चलते हैं गाइस। ज़्यादा नहीं गाइस 50 रही है, ज़्यादा नहीं गाइस 40 की है, 40 ज़्यादा नहीं 40 भगाते ही नहीं है गाइस, हम भगाते ही नहीं है गाइस। हम 40 की स्पीड से ऊपर कभी जाते ही नहीं। हम रूल्स द रूल्स माय फ्रेंड, ठीक है ना गाइस। गाइस चलो यहाँ बैठ के अपनी मूंगफली खा गए। बैठ गिरा मैं तेरी मेरी ब्लैक धन्नो। बैठते हैं फिर आपसे मिलते हैं, जब तक के लिए बाय करते हैं। मेरे 15 पार्ट में जब तक के लिए न्यू बाइक जब तक के लिए थैंक फॉर वॉचिंग, बाय बाय।